नमस्कार जय जगन्नाथ मु सरिता आपण को स्वागत करुछि ओडिया ब्लॉग्स बाय मिकी रे आशा करछि आपण माने समस्ते भले थिबे। आज होछि गुरुवार तो आमको सब सोमवार मंगलवार ही आमर समस्त को माने वार्निंग हो जाइतला कि आमर एठी स्नो स्टॉर्म हबो जोटा कि माने 2 दिन जाए पूरा रहिबो बुधवार आ गुरुवार। तो बुधवार दिन तो पूरा सकाळ 7टा 8टा रु ही पूरा स्टार्ट हे गला स्नो तो पूरा कंटिन्यूअसली चलिला राति सारा भी चलिला। तो लोक माने सेमती क्लीन करी जाऊ था पुणी होता है तो एमती चली आमर। तो आज हूँ गुरुवार तो गुरुवार जाए भी आज आसिक 4टा बजला हेले भी चली पूरा एमती स्नो आज राति 2टा जाए अच्छी पूरा स्नो हेब बोली माने वार्निंग रे अच्छी। तो यही तो सबू स्कूल कॉलेज सबू सबू छुट्टी हो जाए माने एमती कि ऑफिस रू भी माने मेल आस जाइतला कि जदि आप तुम निहाती दरकार नहीं तो तुम ऑफिस आसवा दरकार नहीं स्टॉर्म रे आ माने आसला कि पूरा समस्ते माने रेडी होगी थाओ कारण पावर कट भी हो पारे 2 दिन जो पूरा एत जोरे स्टॉर्म हम कारण पावर कट हेले तो ये तो आप जानते सब किसी माने आमर गैस स्टोव भी पूरा इलेक्ट्रिसिटी रे ही चले। तो से आम पूरा ब्रेड पानी कैंडल फ्रुट्स आउ किसी स्नैक्स कारण छोट छुआ जिते घरे अच्छी जेहेतु घरे अच्छी तो से सबू आनी पूरा रेडी करके रखिदेचु किंतु ठाकुर दयारू माने आज गुरुवार है एजाए तो जाइनी पावर कट है जमा तो आम मैंने रोसे कर खाऊँ। तो एमती ही सब थिला माने प्रिपरेशन आम एमती ही करूँ बुधवार भी जाइए आम कम्युनिटी रे बुलिकी आसती आपन को देखी से केमती कौन सब होता माने चारिआडे केमती माने स्नो पूरा भर्ती होगी। तो बुधवार भी किसी क्लिप्स आपण सहित शेयर करी। तो चलतु वीडियो स्टार्ट कर वार्निंग थिला कि बुधवार दिन सकाळ ही स्टार्ट हम किंतु देखो 10टा बेलू स्टार्ट है एत जोरे भी नाला जमीक से प्रेडिक्ट करते कि 100% स्नो हम। तो देखो ए 11टा ही बाजी तो केते कम ही स्नो होती। तो यहीटा मुझे को मोर किचन विंडो मुझे को देखा मोर साइड रोडटा जोटा जाइला कंटिन्यूअसली स्नो चली थाए तो किसी गाड़ी आसिक क्लीन करती तापरे किसी लोक भी आसिक एमती हाथ में ना मशीन धरिकी क्लीन करते। देखो ये जड़े लोक आसिक आमर जो पाथवे गुड़ाक सब क्लीन करुँच तो आज मैंने घंटे 2 घंटे ही से आसुँच कारण कंटिन्यूअसली जेहेतु हो पूरा स्नो। तो मत एम देखले तो लगे कि आम घर भितर बसिक रोचे तो आमपाई से कष्ट करुँच माने थंडारे भी जाकि बाहर देखो केमती काम करुँच भी तो कष्ट हो। तो आ भी से कौन करेंगे से कम ही तो यहाँ माने आम सुविधापी ही से सब करुँच। तो से दिन 2टा लोक आसते देखो सेपटे भी जड़े लोक आसिक हाथ में माने एमती क्लीन करुँच शावेल धरिकी। आज हूँ बुधवार तो आम होता तो एबे देखो आसिक 6टा बाजिला तो एबे तो बाहर केमती है तो मुझे जाऊँगी गोटे वाक्रे आपण को कि बहुत थर माने पावर कट हो जाए 2-3 दिन जाए भी रहेनी। तो आपण माने कि माने अमेरिका भी पुणी पावर कट हो हाँ एमती जदि अवस्था है तो पावर कट तो हम ना से माने कौन करेंगे। तो चलतु मुझे आपण को देखी सब बुलिकी ये आमर कम्युनिटी भितर कि केमती है सब स्नो रे तो मुझे गोटे वाक हो मोर। तो चलतु जीवा ते थंडारे तो वाक्रे आसी न थांती किंतु मोर आज जीवार अच्छी मंदिर जीवार अच्छी। तो से मो हजबैंड कहले तू जा देखिकी आसबू कि रोड सब क्लीन होना नहीं कारण मेन रोडटा कारण से एत स्नो रे एत समय स्नो है तो रास्ता स्नो रही रही तो सेटा गाड़ी स्लीप करे। तो से कहले कि नाई तू देखिकी आसे तो मुझे से मेनली मेन रोड पाखा टिके देखिकी आसबी कि क्लीन होना नहीं। तो देखो आमर ये गोटे थिला छोट पोखरी परी थिला सेटा तो देखा ही जाऊनी पूरा स्नो भर्ती हो जाइए से। तो देखो ये पोखरीटा देखो मेन रोड को पलि आसली ये आमर जो टार्गेट अच्छी आमर घर पछपटे ही अच्छी सब शॉपिंग मॉल गोटे। तो से गोटे एक्सीडेंट होती तो देखिपे एबे तो रोड क्लीन अच्छी किंतु एते स्नो भी होची कंटिन्यूअसली क्लीन करने को पड़ो तो सेमाने भी केते भी करेंगे। तो ये देखिपे गोटे जगार एमती माने से बोधे एक्सीडेंट होती। तो यहाँ देखो आमर माने कम्युनिटी भितर गछ गुड़ा केते सुंदर देखा जाउची। मत तो एमती गछ मानक माने जो पड़ी थाए स्नो गुड़ाक तो बहुत ही सुंदर लगे बहुत भल लगे देखापी बसिकी।
मंदिर आसला बेलू आमर 9:30 हो जाता तो देखो मैंने आम 2 घंटा ही रखिकी जाइलु गाड़ी तो आसला बेलू गाड़ी ऊपर पूरा माने स्नो हो जाता तल भी बहुत हो जाता कारण ये देखुं गोटे गाड़ी माने क्लीनिंग स्नो क्लीनिंग गाड़ी गोटे अच्छी ट्रक अच्छी सेपटे क्लीन करूला एमती छोट छोट गाड़ी सब ट्रक गुड़ा माने कम्युनिटी भितर कि अपार्टमेंट सब क्लीन करने से यूज करते कि बड़ बड़ ट्रक सब एमती राति सारा चली थाए माने हाईवे उपर मेन रोड उपर कि माने लुण पकई पकई से माने जाती क्लीन करके जाती तो आमको तो सेतबे टाइम लगिला बहुत टाइम लगिला आम गाड़ी से बाहर करने कारण एत स्नो हो जाता देखो आम मंदिर पाखे केते स्नो होती तो ये देखो आप लाइट पाखे आप देखिपारे केते जोरे स्नो पड़ूला से टाइम रे बाहर ही आमको 5-10 मिनिट लगिगला से स्नो रु देखो तो खाली माने बाहर को आसी नेबापे एबे भी स्नो चली पूरा गछ गुड़ाक केते सुंदर देखा जाउछन देखो तो काली माने 2 दिन हेलानी पूरा कंटिन्यूअसली स्नो चली तो एबे भी स्नो चली पूरा तो मु आपन को देखौची सब बाहर ये देखंतु माने 2 दिन रे देखंतु केते स्नो होईची से माने कंटिन्यूअसली आसिकी सब स्नो सब क्लियर भी करूचंती किंतु हेले भी स्नो सब माने माने गोटे घंटा रे ही पूरा से फुल हो जाउची सब स्नो तो देखि परथबे तो देखंतु सब केमती होईची भावुँ 7-8 इंच स्नो हो तो से प्रेडिक्ट करते कि 10-15 इंच हम तो देखा जाओ एबे तो अच्छी गुरुवार माने गुरुवार राति 2टा जाए अच्छी तो जिते जमती प्रेडिक्ट कराइला सेते सेमती हेइनी स्नो किंतु एते भी हेइनी मोर माने एठी लोक माने तो बहुत ही पैनिक हो जाती टिके टिके जा हेले भी माने 2 दिन पाई वार्निंग थिला तो मो हस्बैंड कहते से जाइथिले आनिबा भाई पानी माने ब्रेड माने आम तो गोटे पर्टिकुलर स्टोर ही ब्रेड किणु तो से ब्रेड रो पूरा सबू सरी जाइथिला माने से 2-3टा स्टोर बुलिकी से ब्रेड नेकी आसले आ पानी भी सेमती सब सरी जाइथिला तो माने लोक माने पूरा रेडी हेकी थांती माने आम ओडिसा परी जदी हेई थांदा माने ओडिसा रे तो जानछथि हमर केते फनी केते कोण आसी केते बात्या सब जाए मते लागे बोधे ओडिशा ही सबुठारो माने एमती गोटे स्टेट जे कि अधिका सबुठारो बात्या माने सबुठारो बोधे अधिका बात्या देखिची माने सब वर्ष तो आमर बात्या ही होउची आम ओडिशा लोक तो बात्या देखी देखी कि पूरा स्ट्रांग हो गले से माने समस्त जानी गले कौन करिवार अछि कौन केतबेले माने केतबेले हबो केतबेले न हबो भी सेमानकर आइडिया पूरा हो गलानी तो किंतु एमाने तो माने मते लागे जदी एमती आम ओडिशा परि जदी हेई थांदा तो एमानकर अवस्था पूरा खराब हो जाई थांदा तो मुझे एबे घर को चलिली तो आशा करछि आपन को ये वीडियोटी भल लगी जदि भल लगी तो गोटे लाइक करदेवे आउ जदि सब्सक्राइब करना तो सब्सक्राइब करदेवे तो पुणी देखा आउ गोटे वीडियो रे रखुची जगन्नाथ को पाखरे एतिके ही प्रार्थना कि समस्त को भलरे रखि था जय जगन्नाथ।